Good morning, students. We'll begin with our today's studying history and civics for your previous examination. In today's lecture, we are going to study the fourth chapter of your civics syllabus. Okay, that's the Indian judicial system. So just give me a minute or two. I'll quickly begin with the lectures right away. Okay, so guys, as far as what we have studied in civics, I have already explained you a few of the things before. For example, when we were talking about the very first chapter in your civics syllabus, we were talking about the Constitution of Common India. Talk about India ki kaafi baat fir India citizens mein baat hai. Both people of India and the government of India, they are supposed to follow this constitution while the government is running the country. Jab India ki sarkar ye desh ko chalati hai, we very well know the constitution of India. Above all, when we talk about this constitution, जब भी हम इंडिया के संविधान की बात करते हैं जब भी हम इंडिया की सरकार की बात करते हैं, एज पर आर कॉन्स्टिट्यूशन इट हैज थ्री विंग्स, इट हैज थ्री ऑर्गन्स. सो द वेरी फर्स्ट ऑर्गन इज लेजिस्लेचर, द सेकंड इंडियन पार में बात दैट इज लेटर इंडिया, इट्स द लॉ डिपार्टमेंट ऑफ इंडिया. तो संविधान के हिसाब से इंडिया का जो इंडिया की सरकार का जो पहला डिपार्टमेंट है विच मिनट ऑफ इंडिया इंडिया के कारण है. At that same point of time, we talk about there are a lot of issues based as though absolutely fine and India is absolutely fine. So if there is any issue, it might fine. So talking about
I hope it's able enough. Okay. So we studied about the three departments of the Indian government. The very first department, that is, we just told you, the lawmaking department of India. Then that we talked about the second department in executive. Okay, I hope the voice is clear enough now. Okay, fine. Then we are good with it. Okay, so when we talk about the three departments, I'll quickly repeat. When we talk about the three departments, the very first one is legislature, the second one is executive, and the third one is judiciary. So when we talk about the legislative department, it's the lawmaking department. Wo India ke liye kanun banata hai. The second department is executive, which executes the laws. Ye kanunon ko chalata hai. And when we talk about the third department, which we are going to study in today's chapter, it's the judiciary department, the judicial system of India, which protects the laws. Ye kanunon ko protect karta hai. Okay. So here, when we talk about the judiciary system, we are gonna study that system of India, a system which is responsible to protect the laws inside the country. I hope you guys have understood till here. There are no queries till here, so that we can move ahead with the chapter. Fine. So here, when we talk about the judiciary department, एक जुडिशरी डिपार्टमेंट की जरूरत क्यों है? The reason why we need a judiciary department inside the country is so that we can establish a very healthy society. एक हेल्दी सोसाइटी establish करने के लिए we need a judiciary department. और किसी भी तरह का injustice निकालने के लिए हमें judiciary department की जरूरत पड़ती है. I hope you guys have understood till here. अगर कोई कानूनों को तोड़ता है, चाहे वो इंडिया की सरकार हो या इंडिया के लोग हो, तो ऐसे लोगों को पनिश करने के लिए, ऐसे लोगों को कानून समझाने के लिए, we need the judiciary department inside the nation. The reason why we need a judiciary department, then there is one more understanding to it. एक देश में, especially when we talk about India as a country, we see that this country is a multi-fabricated country. There is so much of caste. There are so many castes. There are so many religions. There are so many people belonging to various ethnicities. When we talk about India's culture, it is very diverse. Talking about India's climatic condition or geographical condition, it is very diverse throughout the east, west, north, south extent of India. Now, to understand this, हमें एक चीज ये पता होनी चाहिए कि इंडिया जिसके पास सेकंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन है पूरे वर्ल्ड में, यहाँ पे रहने वाले लोग के जो ओपिनियंस है, इनके जो सुझाव है या इनके जो थॉट्स है, इनका जो सोचना है या इनके जो पर्सपेक्टिव्स है, किसी चीज को देखने का जो नजरिया है और इनके जो बिलीव्स है, ये बहुत ही अलग है. Whether we talk about their opinions, whether we talk about our thoughts, whether we talk about our perspectives, whether we talk about our beliefs, whether we talk about our faith and culture, they differ from one person to another. हम देखते हैं कि सबका देखने का, समझने का, सोचने का नजरिया बहुत ही अलग है. And we see कि इन लोगों के बीच में भेदभाव आना for sure
होना ही है. सो हियर वी सी दैट इन ऑर्डर टू अवॉइड कॉन्फ्लिक्ट्स, लोगों के बीच में कोई झगड़ा ना हो, उस चीज को अवॉइड करने के लिए वी नीड अ जुडिशरी सिस्टम. इन ऑर्डर टू एस्टैब्लिश अ वेरी गुड जुडिशरी सिस्टम, ये जुडिशरी सिस्टम बहुत ही इम्पार्शियल होना जरूरी है. द जुडिशरी सिस्टम हैज टू बी वेरी इम्पार्शियल. ऐसा ना हो कि जुडिशरी सिस्टम सिर्फ गवर्नमेंट को सपोर्ट करता है और इंडिया के लोगों को सपोर्ट नहीं करता है, या वो जुडिशरी सिस्टम सिर्फ इंडिया के लोगों को सपोर्ट करता है और गवर्नमेंट को सपोर्ट नहीं करता है. इट हैज टू बी अनबायस्ड, इट हैज टू बी इम्पार्शियल. दिस इज द रीजन व्हाई वी नीड एन अनबायस्ड जुडिशियल मशीनरी. यहाँ पे ये लाइन. ओके, सो दैट इज व्हाट वी आर गोना अंडरस्टैंड थ्रू आउट दिस चैप्टर. सो व्हेन वी टॉक अबाउट द कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, जब भी इंडिया की गवर्नमेंट और इंडिया के लोगों के बीच में मतभेद होता है, जब भी उनके बीच में किसी भी चीज के रिलेटेड कॉन्फ्लिक्ट होता है, देन दे अप्रोच द कोर्ट. वो कोर्ट के पास जाते हैं इन ऑर्डर टू सीक जस्टिस. अगर लोगों को लगता है कि इंडिया की सरकार उनके साथ बहुत अनफेयर बिहेव कर रही है, तो वो जा सकते, दे कैन गो टू द सुप्रीम कोर्ट, दे कैन गो टू हाई कोर्ट, एंड देयर आफ्टर दे कैन सीक फॉर जस्टिस. उनको वहां पे जाके जस्टिस मिल सकता है. नेक्स्ट, When we talk about the government, यहाँ पे हम देखते हैं कि जब जब इंडिया की सरकार इंडिया के लिए कोई नया कानून लेकर आती है, okay, whenever the government of India is trying to implement some of the new laws, for example, अभी तुम लोग देखोगे नरेंद्र मोदी, he had removed certain article from the constitution so that Jammu and Kashmir, it becomes a part of India totally. इसके लिए काफी लोगों ने इसके खिलाफ भी गए थे और काफी लोग जो थे वो इसको सपोर्ट भी करते थे. सो एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम व्हेन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज इंट्रोड्यूसिंग न्यू लॉज, जब भी इंडिया की सरकार कोई नए लॉज को इम्प्लीमेंट करना चाहती है, इट ट्राइज टू ब्रिंग सोशल जस्टिस एंड इक्वालिटी इनसाइड द सोसाइटी. वो ट्राई करती है कि इंडिया के सोसाइटी में द गल्फ इन बिटवीन द रिच एंड द पुअर इज रिड्यूस्ड, as well as they try to establish equality in terms of wealth, in terms of social structure in between the people of India. Yehi India ka constitution bolta hai ki sarkar ka kaam yehi hai ki jab jab wo koi naya kanun nikale ya wo jab jab in kanunon ko implement kare, they should always strive for the welfare of the people. To kuch cases mein jahan pe India ki sarkar ye naye kanun lekar aati hai, ये कानून कितने सोसाइटी के बेनिफिट के लिए है, ये हमारा जुडिशरी सिस्टम डिसाइड करता है. सो इट इज द जुडिशरी सिस्टम ऑफ इंडिया. ये इंडिया का सुप्रीम कोर्ट है. सुप्रीम कोर्ट में बैठने वाले टॉप मोस्ट जजेस हैं जो डिसाइड करते हैं कि ये कानून अच्छे से इम्प्लीमेंट हो, ये कानून कितने कॉन्स्टिट्यूशन के सपोर्ट में है और कितने कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है, ये इंडिया का सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करता है. सो व्हेनेवर the government of India is trying to bring about new laws inside the country, how good are they for the weaker sections of the society? How good are they for the women, for the children, for differently abled people and for transgendered people? Unke liye ye kanun kitna faydemand hai, ye Supreme Court fir batata hai. Next, when we talk about a common man, jab hi hum India ke citizens ki baat karte hain, aam nagrikon ki baat karte hain, वी सी कि उनको, क्योंकि लिए वो इस देश के सिटीजन्स है, बिकॉज वी आर द सिटीजन्स ऑफ इंडिया, वी हैव बीन गिवन सर्टेन प्रिविलेजेस. हमें कुछ प्रिविलेजेस दिए गए हैं, हमें कुछ फायदे हैं इस इंडिया के सिटीजन बनने के. क्या फायदे हैं? देन इट इज लेड डाउन इन आर कॉन्स्टिट्यूशन. हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ये बताता है कि क्योंकि हम ये देश के नागरिक हैं, क्योंकि हम इंडिया के नागरिक हैं, वी हैव द राइट टू फ्रीडम. हमारे पास इस देश में जीने की आजादी है. वी हैव द फ्रीडम ऑफ स्पीच, वी हैव द फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, वी हैव द फ्रीडम टू रिसाइड एनीवेयर इन एनी पार्ट ऑफ इंडिया. हमें जो करना है उस सब चीजों का हमारे पास फ्रीडम है. यू हैव द राइट टू इक्वालिटी, यू हैव द राइट टू जस्टिस. तुम्हारे पास इक्वालिटी का राइट है. तुम्हें जब चाहे तुम सुप्रीम कोर्ट में जाके तुम जस्टिस मांग सकते हो. ये एक इंडिया के कॉमन नागरिक, एक कॉमन मैन के बेनिफिट्स है जो इस देश में रहने का फायदा है. नाउ टॉकिंग अबाउट इंडिया,
इंडिया एक बहुत ही डेमोक्रेटिक कंट्री है. व्हेन वी टॉक अबाउट अ कंट्री लाइक इंडिया, इट्स अ वेरी डेमोक्रेटिक कंट्री. इन फैक्ट इट प्रैक्टिसेस द टॉप मोस्ट डेमोक्रेसी इन द वर्ल्ड विद द लार्जेस्ट पॉपुलेशन दैट वी हैव. सो हियर इस डेमोक्रेसी को कायम रखने के लिए, इस डेमोक्रेसी को अच्छे से और आगे बढ़ाने के लिए ये फ्रीडम्स, ये इक्वालिटी, जस्टिस लोगों को मिलना बहुत ही जरूरी है. और इस चीज को प्रोटेक्ट करने का जितना भी पूरा पावर है ये इंडिया के सुप्रीम कोर्ट को दिया गया है. फाइन. नाउ टॉकिंग अबाउट इंडियाज जुडिशरी सिस्टम एंड टॉकिंग अबाउट द रूल ऑफ लॉ, व्हेन वी टॉक अबाउट आवर कॉन्स्टिट्यूशन और वेदर वी टॉक अबाउट आवर जुडिशरी सिस्टम विच फॉलोज द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, हियर व्हेनेवर अ कॉमन पर्सन, जब भी इंडिया का कोई कॉमन नागरिक वो जाता है इंडिया के सुप्रीम कोर्ट में या इंडिया के हाई कोर्ट में इन ऑर्डर टू सीक जस्टिस, अपना जस्टिस लेने के लिए जब भी वो जाता है, वो कोर्ट के जो भी जजेस है, वो जुडिशरी में आने वाले जितने भी जजेस है, जब भी वो इन केसेस की सुनवाई करते हैं, वेन एवर दे टेक सच केसेस इन देयर हैंड्स, वी शुड नॉट फॉरगेट दिस कि कोर्ट्स को कभी भी रिच और पुअर के बीच में इम्पार्शियल नहीं बनना है. दे आर नॉट सपोज टू बी इम्पार्शियल इन बिटवीन द फॉरवर्ड एंड द बैकवर्ड क्राउड्स इन इंडिया. दे आर नॉट सपोज टू बी इम्पार्शियल इन बिटवीन द मेन एंड द वुमेन इनसाइड द कंट्री. इन फैक्ट दे आर सपोज टू बी वेरी इम्पार्शियल, दे आर सपोज टू बी वेरी अनबायस्ड व्हाइल दे गिव जस्टिस टू ऑल दीज कॉमनर्स इनसाइड द कंट्री. एक जुडिशरी के सामने हम सब सिटीजन्स ऑफ इंडिया है, हम रिच पुअर, राजे महाराजे, पॉलिटिशियंस या कॉमन नागरिक नहीं है. वी आर जस्ट द सिटीजन्स ऑफ इंडिया व्हेन वी गो इन फ्रंट ऑफ लॉ. हम बोलते हैं ना कानून अंधा है, वो सबको अच्छे से इक्वली ट्रीट करता है, वो किसी के बीच में फर्क नहीं करता है. सो दैट इज हाउ द इंडियन जुडिशरी सिस्टम हैज टू बी. एंड अबव ऑल द जुडिशरी हेल्प्स टू प्रोटेक्ट द राइट्स ऑफ द पीपल. इंडिया का जो जुडिशरी सिस्टम है वो हेल्प करता है कि इंडिया के जितने भी सिटीजन्स हैं उनके राइट्स हमेशा प्रिजर्व रहे, ताकि वो खुशी से इस देश में रह पाए. एंड मोर देन दैट, वी आर द वंस हु प्रॉस्पर इनसाइड द कंट्री. इंडिया में कोई भी तरह के अथॉरिटेरियन ग्रुप्स ना बने. इसका मतलब ये है कि इंडिया में कोई एक कम्युनिटी या कोई एक संप्रदाय या फिर कोई एक गवर्नमेंट का इंसान, एक पॉलिटिशियन पूरे देश पे बहुत ही ज्यादा राज ना करे, वो ज्यादा डोमिनेटिंग ना हो जाए. इस चीज का देखभाल जुडिशरी करेगा, उस चीज पे सवाल उठाएगा जुडिशरी और उस चीज पे जस्टिस देगा जुडिशरी. आई होप यू गाइज हैव अंडरस्टूड टिल हियर. देयर आर नो क्वेरीज स्टिल हियर. इन केस इफ यू हैव एनी डाउट्स देन जस्ट लेट मी नो राइट अवे. ओके, and I hope my voice is clear enough right now when you all are attending. Fine. Then we'll move ahead with this chapter. Abhi ye part jo hai, this part of the chapter is very, very, very important, which I would like to tell you. That is the structure of the Indian judiciary system. हम देखते हैं दैट इंडिया एज अ कंट्री, व्हेन वी टॉक अबाउट इंडिया एज अ कंट्री, इट हैज बीन डिवाइडेड इनटू 28 स्टेट्स. ये तो तुम सबको पता है, इंडिया में 28 स्टेट्स आते हैं और उसके अलावा देयर आर यूनियन टेरिटरीज. नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट द गवर्नमेंट, यहाँ पे हम देखते हैं कि पूरे देश के लिए, फॉर द होल ऑफ दिस कंट्री, एट द सेंट्रल लेवल, एक नेशनल लेवल पे हमारे पास सुप्रीम कोर्ट है. मतलब पूरे देश का जो सबसे टॉप मोस्ट कोर्ट होता है उसको हम सुप्रीम कोर्ट बोलते हैं. ये सुप्रीम कोर्ट इंडिया के दिल्ली के कैपिटल में आता है. सो इन द कैपिटल सिटी ऑफ दिल्ली वी हैव द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया व्हिच इज द एपेक्स कोर्ट ऑफ द जुडिशरी सिस्टम. इट इज लोकेटेड इन दिल्ली. इसके अलावा इंडिया के हर एक स्टेट के पास, ओके, every state and the union territory has its own high courts. The supreme court ke niche high courts aate hain. Abhi filhal India ke paas 25 high courts hai. To kuch states aur union territories apna ek common high court share karte hain. So sabse topmost aata hai supreme court. Supreme court ke niche aate hain high courts aur high courts ke niche aate hain the district courts, the subordinate courts.
So here I will just show you where it has been written. We see that India has a single integrated judiciary system. ये एक hierarchy है, ये सब connected है, Supreme Court, High Court और District Courts. सबसे ऊपर है Supreme Court. It is the apex court of India. It is the topmost court of India. Below the Supreme Court, we have the 25 high courts for all these 28 states which are there inside the country, as well as the union territories. ये high courts के नीचे आते हैं district courts, जिसको हम lower courts भी बोलते हैं. Fine. तो अगर case solve नहीं होता है district courts में, lower courts में, तो वो cases जाते हैं high court में. और अगर high court में भी नहीं solve हुआ, तो वो case जाएगा Supreme Court में. And the judgment which will be given by the Supreme Court, it would be the final one and it would be binding on all. So that is the entire structure of the judiciary system. I hope you guys have understood till here. There are no queries till here. In case if you have any queries or doubts, you can just leave it back in the chat box. Fine. Next, we shall talk about the Supreme Court. Abhi India ke Supreme Court ki baat karte hain. So, ye Supreme Court jo hai, ye aata hai capital city mein. जब भी हम इस सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं जो इंडिया के कैपिटल सिटी दिल्ली में आता है, तो ये सुप्रीम कोर्ट का सबसे टॉप मोस्ट जज जो होता है, he is none other but the Chief Justice of India. So the Chief Justice of India is the topmost judge of the Supreme Court. ये सीनियर मोस्ट जज है उस सुप्रीम कोर्ट का. So just look at this over here. I just want you to pay attention on this line. If you can see here, the Chief Justice of India, he is the topmost judge of the Supreme Court. Okay. Is Chief Justice of India ko appoint karne ke liye hota hai president. So it is the president of India jo India ke Chief Justice of India ko appoint karta hai. Chief Justice of India to obviously Supreme Court ka topmost judge hai. He is the senior most judge of the Supreme Court. But what is even more important, ye Chief Justice of India akela kaam nahi karta hai Supreme Court mein. He has a panel of 30 other judges. Aur dusre 30 judges hain jo ye Supreme Court mein uske sath kaam karte hain. So there is a panel of 30 judges along with the Chief Justice of India. Together they work in the Supreme Court of India. So I hope you guys have understood this part over here. In case if you have any queries, you can just leave it in the chat box then. ठीक है? जब भी हम ये judges की बात करते हैं, जो Supreme Court में काम करते हैं, so all these judges who work in the Supreme Court of India, they are being given a special, privilege. इनको ये judges जो Supreme Court में काम करते हैं, वो बिना डरे इंडिया में जस्टिस दे पाए लोगों को, इसलिए इनको पूरा प्रोटेक्शन दिया जाता है. दे हैव बीन गिवन अ कंप्लीट प्रोटेक्शन बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, बाय द पुलिस ऑफ इंडिया, बाय द मिलिट्री ऑफ इंडिया. ये जो इंडिया की सिस्टम है, ये इन जजेस को बहुत ही ज्यादा प्रोटेक्ट करता है, ताकि वो फ्रीली जस्टिस दे पाए इस देश में, बिना कोई डरे, बिना किसी हिचकिचाहट के, ताकि उनको इंडिया के टॉप मोस्ट इंसान को भी अगर पनिश करना है तो उसमें उनको कोई दिक्कत ना हो. So, the judiciary should not work under any kind of pressure. वो किसी दबाव में आके काम ना करे. एक judiciary बहुत ही independent है, उसको independently ही काम करना चाहिए. Judges should be working fearlessly inside the country. And if they work fearlessly inside the country, then for sure we can achieve that justice and we can achieve the welfare of the people inside our nation. So I hope you guys have understood till here. There are no queries still here. Now talking about the judges of the Supreme Court. Supreme Court ke judges ki baat karein, to aise hi koi Supreme Court ka judge nahi ban sakta hai. Ki kisi ka man ho aur aise hi judge ban gaye, aise nahi chalta hai. Ek Supreme Court ka judge banne ke liye, tum ek sabse pehle bahut hi experienced judge hone chahiye kisi high court ke. So if you are a very experienced judge, almost having a 10 years of experience in any of the high courts of India as a judge of the High Court of India, then you are eligible enough to become the judge of the Supreme Court.
तो एक सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के लिए तुम्हें सबसे पहले किसी हाई कोर्ट का जज बनना पड़ता है कुछ 10 सालों के लिए, या फिर एक हाई कोर्ट का एडवोकेट, एक लॉयर बनना पड़ता है फॉर 10 years. एंड इफ यू हैव फुलफिल्ड दैट क्राइटेरिया, अगर तुमने वो कंडीशन फुलफिल किया है तो शायद तुम्हें जज बनने मिले एक सुप्रीम कोर्ट का. सो इन ऑर्डर टू बिकम अ जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, इट इज नॉट दैट ईजी. यू हैव टू बी अ वेरी एक्सपीरियंस्ड पर्सन इन द स्ट्रीम ऑफ लॉ फर्स्ट. Above all, when we talk about the judges of the Supreme Court, all the judges of the High Court, they are all been appointed by the President of India. So it is the President of India which appoints all the judges of the Supreme Court, of the High Court inside the nation. Talking about the judges of the Supreme Court, किसी जज को सुप्रीम कोर्ट से निकालना उतना आसान नहीं है. एक जज की सीट तभी ही खाली हो सकती है सुप्रीम कोर्ट में अगर वो जज रिजाइन कर दे. इफ द जज इज रेलिंक्विशिंग हिज पोजीशन, इफ ही इज रिजाइनिंग फ्रॉम हिज पोजीशन, देन फॉर श्योर हिज सीट इज वेकेंट. उसका मतलब है कि जज अपने आप ही निकल गया है अपनी पोजीशन से. या तो फिर इफ दैट जज इज ऑफ एन अनसाउंड माइंड, अचानक से उसका मेंटल स्टेटस खराब हो गया है, या वो इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन का उल्लंघन कर रहा है, या वो इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन का उल्लंघन कर रहा है, इसका मतलब ये है अगेंस्ट द लॉज ऑफ द कंट्री, देन ही कैन बी रिमूव्ड फ्रॉम हिज पोजीशन. किसी ट्राइबल रीजन के लिए, किसी छोटे मोटे रीजन के लिए, या किसी पॉलिटिकल मोटिव्स के लिए, सेल्फिश मोटिव्स के लिए हम जज को निकाल नहीं सकते हैं. अ जज कैन बी रिमूव्ड ओनली व्हेन ही then he is removed from his position. इसका मतलब कर सकता है. So when we talk about the Supreme Court of India, the retirement age of the judge of the Supreme Court of India is of 65 years. At the age of 65, he retires. And at the same point of time, we talk about the judge of a high court. He retires at the age of 62. The judge is the retirement age. Okay, he has been totally retired and he gets a time-to-time pension thereafter. Next, what is even more important, in judges ka jo salary hai, the salaries of the judges of the Supreme Court, they are being paid from the Consolidated Fund of India. Now, what is Consolidated Fund of India? Consolidated Fund of India ka matlab ye hai ki ye India ka current account hai. जैसे तुम्हारा अकाउंट होता है बैंक्स में, तुम्हारा करंट अकाउंट होता है बैंक्स में, वैसे इंडिया का करंट अकाउंट को हम बोलते हैं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया. सो फ्रॉम द कंसोलिडेटेड फंड्स ऑफ इंडिया द सैलरीज ऑफ द जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट हैव बीन पेड. ओके, वी सी कि हम सुप्रीम कोर्ट के जजेस का सैलरी सिर्फ बढ़ा सकते हैं, उनका सैलरी कभी भी कम नहीं किया जाता. देयर सैलरीज आर नेवर बीन रिड्यूस्ड. उनके सैलरीज को सिर्फ बढ़ा सकते हो लेकिन उनको कभी भी कम नहीं कर सकते हो. आई होप दिस हैज बीन अंडरस्टूड टिल हियर. इन केस इफ यू हैव एनी क्वेरीज एज ऑफ नाउ देन जस्ट लेट मी नो और एल्स वी विल जस्ट मूव अहेड विद द चैप्टर. ओके फाइन. Then we'll just move ahead with this chapter. There are just 2-3 points more that we need to cover up, and then we'll end up the chapter for today. Okay? So we get back to this part. Talking about the judges of the Supreme Court, as I told you,
उनकी सैलरीज पे की जाती है फ्रॉम द करंट अकाउंट ऑफ इंडिया विच वी कॉल इट एज द कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया एंड वी सी दैट देयर सैलरीज कैन ओनली बी इंक्रीज्ड. उनकी सैलरीज तुम कभी भी कम नहीं कर सकते हो और रिटायर हो जाने के बाद भी उनको पेंशन दिए जाते हैं. नाउ व्हाट इज इवन मोर इम्पोर्टेंट, जब जब कोई जज सुप्रीम कोर्ट का वो जजमेंट देता है, जब जब कोई जज सुप्रीम कोर्ट का वो जस्टिस देता है, जब भी वो वर्डिक्ट देता है, तब तब हम देखते हैं कि किसी भी मीडिया वालों को, किसी भी लेजिस्लेचर को, किसी भी पॉलिटिशियन को अलाउड नहीं है कि वो जजेस के दिए हुए डिसीजंस पे कुछ गलत बोले, उनको क्रिटिसाइज करे. वी शुड नॉट फॉरगेट दिस दैट हियर द सुप्रीम कोर्ट जजेस आर वेरी एक्सपर्ट इन देयर फील्ड. सुप्रीम कोर्ट के जजेस ऐसे हैं हु हैव अ ग्रेट नॉलेज इन द फील्ड ऑफ लॉ. दे हैव अ ग्रेट नॉलेज ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. कानून क्या होता है इस चीज पे बहुत ही ज्यादा एक्सपर्टीज है ये सारे जजेस की जो सुप्रीम कोर्ट में बैठते हैं. तो जब भी वो जस्टिस देते हैं लोगों को, व्हेन दे गिव जस्टिस, व्हेन दे पास देयर जजमेंट्स, व्हेन दे पास देयर डिसीजंस, नोबडी, नो पर्सनल, पर्सनल का मतलब है ना ही किसी पॉलिटिशियन, ना ही किसी न्यूज हाउस, किसी भी इंसान को हक नहीं है कि वो क्रिटिसाइज करे, कि वो कुछ भी गलत बोले फॉर द जजमेंट्स, फॉर द डिसीजंस विच हैव बीन पास्ड बाय द सुप्रीम कोर्ट. दिस इज कंसिडर्ड एज द कंटेम्प्ट ऑफ द कोर्ट. Contempt of the court का मतलब ये है, this is considered as an insult to the judiciary system. Whenever such things happen, at this point of time, we see that such people are punished. It is considered. So, what is contempt of the court? I just told you, contempt of the court का मतलब ये है that you have insulted the court of justice, you have insulted the judgment which has been given by our judiciary system. ठीक है, and it is punishable by law. तो आए दिन अगर तुम कभी भी किसी जज को criticize करते हो, उसके judgment को criticize करते हो, then this is punishable by law. ओके, तुम्हें या तो सजा हो सकती है, या तो तुम्हें प्रिजन में डाला जाएगा, या तो तुम्हें फाइन भरना पड़ेगा. फाइन, वील गो अहेड विद द नेक्स्ट पार्ट. एज आई टोल्ड यू अर्लियर कि सुप्रीम कोर्ट के जज को किसी ट्राइबल रीजन के लिए, किसी छोटे मोटे रीजन के लिए, इफ ही हैज टू बी रिमूव्ड, अगर जजेस को अगर निकालना ही है, then it is the parliament of india who can remove the judges of the supreme court of the high court. When I talk about the parliament, I'm talking about rajya sabha and I'm talking about lok sabha. So it is only lok sabha and rajya sabha, the parliament, who can remove the judges of india. So officially the president of india, he is the one who removes the judge of india. On which grounds, kis reason se hum judge ko nikal sakte hain? Then only on proved misbehavior. Ya to usne misbehave kiya hai, he has gone against the constitution of india, or he is of an unsound mind, uska dimag khisak gaya hai, to hi hum judges ko nikal sakte hai. Wo bhi pehle prove karna padega parliament mein, aur fir parliament decision legi unko nikalna hai ki nahi. So this is what we understand by this point. This procedure of removing a judge is called as the impeachment procedure. इस प्रोसीजर को हम इम्पीचमेंट प्रोसीजर बोलते हैं. आई होप यू गाइस हैव अंडरस्टूड टिल हियर. देयर आर नो क्वेरीज टिल हियर. इफ यू हैव एनी डाउट्स, जस्ट लेट मी नो राइट अवे. ओके, देन वी शैल मूव अहेड विद दिस चैप्टर. फाइन, सो सॉरी.
Okay. So there are some four points which have been given over here. These are the functions of the Supreme Court. We'll quickly understand the four functions of the Supreme Court, which have been listed over here in this part. Fine. So we'll begin with the functions of the Supreme Court. So talking about the first function of the Supreme Court, when we talk about this first function of the Supreme Court, ये क्या बोलता है? इसको पहले शांति से समझना and then understand the point which is written inside your textbook. Civics को बिना समझे पढ़ना is totally useless. Okay, so first understand one by one point each. We'll understand the first point over here. ठीक है? As I told you in the beginning of the chapter, मैंने जब भी chapter का शुरुआत हुआ था, उसके ही starting में मैंने बता दिया था कि इंडिया की सरकार जो है ठीक है इसको दो लेवल्स पे हमने डिवाइड किया है. इंडिया तो इतना बड़ा देश है लेकिन ये देश को तो हमने 28 पार्ट्स में स्टेट्स में डिवाइड किया है. पूरे देश को चलाने के लिए हमारे पास सेंट्रल गवर्नमेंट है और स्टेट लेवल पे 28 स्टेट्स को चलाने के लिए 28 स्टेट गवर्नमेंट्स है. तो हो सकता है कि सेंट्रल सरकार और स्टेट सरकार के बीच में डिस्प्यूट्स हो, मतभेद हो, उनके बीच में भी शायद से कोई कॉन्फ्लिक्ट हो. सो हियर वी सी दैट इन ऑर्डर टू सेटल द डिस्प्यूट्स ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट एज वेल एज द स्टेट गवर्नमेंट्स वी हैव द सुप्रीम कोर्ट हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इट. एज अ फेडरल कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट जो है ये पूरे देश के लिए काम करता है, स्टेट्स के लिए भी काम करता है. सो इसके लिए हमारे पास ये जो फेडरल सिस्टम ऑफ कोर्ट है, दोनों लेवल्स पे जो कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट है, वो ऐसे सेंट्रल और स्टेट के इश्यूज को सॉल्व करती है. इट्स रिस्पॉन्सिबल टू डू सो. नेक्स्ट, दिस पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. हमने ऑलरेडी इसके बारे में डिस्कशन कर लिया है. व्हेन वी टॉक अबाउट द फंडामेंटल राइट्स ऑफ द इंडियन सिटीजंस, हम इंडिया के जो आम लोग हैं, हम इंडिया के जो कॉमनर्स हैं, इंडिया के जो सिटीजंस हैं, क्योंकि लिए तुम इस देश के नागरिक हो, तुम्हें बहुत सारी आजादी दी गई है, तुम्हें बहुत सारे राइट्स दिए गए हैं. फंडामेंटल राइट्स का मतलब है बेसिक राइट्स दिए गए हैं तुम्हें. कौन से बेसिक राइट्स दिए गए हैं? यू हैव बीन गिवन राइट टू इक्वालिटी, यू हैव बीन गिवन राइट टू जस्टिस, यू हैव बीन गिवन राइट टू एजुकेशन, यू हैव बीन गिवन राइट टू फ्रीडम. तुम्हें जो करना है तुम कर सकते हो इस देश में. इन फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए वी हैव द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया. तो तुम्हें कोई बेवजह पकड़ के रात के मिडनाइट में तुम्हें पकड़ के कोई जेल में डाल देता है बिना किसी सबूत या किसी गवाह के, तो तुम जा सकते हो सीधा सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट इन ऑर्डर टू फाइट फॉर योर राइट्स, इन ऑर्डर टू फाइट फॉर योर फंडामेंटल राइट्स. So that is the duty of the Supreme Court, to give you a complete protection of your fundamental rights. Fine. Next, we'll get on to the third point, the third function of the Supreme Court. It talks about review of decrees and orders. Decree ka matlab hai aadesh, legal aadesh. So ek temporary kanun India ki government jab issue karti hai. See, हो सकता है कि देश को कानून की जरूरत हो और वो टाइम पे हमारे पास उतना टाइम नहीं है एक परमानेंट कानून बनाने के लिए, तो इंडिया की सरकार डेक्रीज इशू करती है. नाउ व्हाट आर डेक्रीज? दीज आर टेम्पररी लॉज इनसाइड द कंट्री. सो व्हेनेवर देर आर डेक्रीज विच आर बीन इशूड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इन डेक्रीज को रिव्यू करने का, इन डेक्रीज को समझने का कि ये देश के फायदे के लिए है या ये देश के फायदे के लिए नहीं है, इस चीज को रिव्यू करने का राइट्स सुप्रीम कोर्ट के पास है. एंड द सुप्रीम कोर्ट कैन आल्सो गिव ऑर्डर्स, वो आदेश भी दे सकती है इंडिया के हाई कोर्ट्स को और इंडिया के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स को. फाइन. द लास्ट पॉइंट इज वेरी सिंपल ओवर हियर. जब जब इंडिया का प्रेसिडेंट उसको कभी भी कोई कानूनी एडवाइस चाहिए, इफ ही वांट्स सम लीगल एडवाइजेस इन लीगल एस्पेक्ट्स ऑफ पब्लिक इम्पोर्टेंस, देन द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इज अलाउड टू गो टू द सुप्रीम कोर्ट. ही इज अलाउड टू गो एंड टॉक टू द सीनियर मोस्ट जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट एंड सीक फॉर सम लीगल एडवाइजेस. इंडिया का प्रेसिडेंट अगर चाहे
तो वो लीगल एडवाइजेस ले सकता है कुछ कानूनी हिसाब से, अगर प्रेसिडेंट को कुछ समझ में नहीं आ रहा है और अगर उसको एडवाइस की जरूरत है, देन ही कैन फॉर श्योर गो टू द सुप्रीम कोर्ट, ही कैन गो टू द जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया एंड ही कैन सीक फॉर सम लीगल एडवाइजेस। बट ये एडवाइस को फॉलो करना या फॉलो नहीं करना, ये फिर प्रेसिडेंट के ऊपर है। इट इज नॉट नेसेसरी फॉर द प्रेसिडेंट टू फॉलो द एडवाइस, उसको वो एडवाइस को फॉलो करना है नहीं करना है फिर वो उसके ऊपर है। फाइन, सो दीज आर द फंक्शंस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। इफ यू हैव एनी डाउट्स इन इट जस्ट लेट मी नो, इफ नॉट देन वील एंड द लेक्चर फॉर टुडे। सो फॉर दोज पीपल हु हैव एनी क्वेरीज कैन स्टे बैक एंड देन द रेस्ट ऑफ द पीपल कैन लीव। Well, then we'll end the lecture for today. Fine.